एक बड़ी आम चीज़ है, हड्डियों में से आवाज़ें आती हैं, आप घुटने को ऐसे करें ना तो आपको प्रॉपर हड्डियों की आवाज़ समटाइम फील हो रही होती है। अच्छा, ये जो आवाज़ है ना इसको कहते हैं क्रेपिटस। अच्छा अच्छा, इसमें दो किस्म की आवाज़ें हैं। एक आवाज़ है कि आप बैठ के उठे हैं, ये नमाज पढ़ते हुए आप तशहुद की पोजीशन में गए हैं, वापस खड़े हुए, घुटने से कड़क हो गया, एंकल से कड़क हो गया, या टांग थोड़ी देर बाद ऐसे सीधी की कड़क हो गया। ये वाली जो कड़क है ये बेसिकली आपके अंदर गैस के बबल्स होते हैं नाइट्रोजन के, वो बबल पॉप करते हैं जिसकी वजह से आवाज़ आती है। ये नुकसानदेह आवाज़ नहीं है। ठीक है। इवन के उसके ऊपर रिसर्च भी की गई। जिस तरह पहले बुजुर्ग कहते थे ना उंगलियों से कड़ाके नहीं निकालने चाहिए, उंगलियां खराब हो जाती हैं। एक साइंसदान ने इसके ऊपर स्टडी की और इसको उस पर नोबेल प्राइज मिला। डॉक्टर का नाम था डॉक्टर डोनाल्ड अंगर। इन्होंने क्या किया कि बचपन में इनकी दादी कहती थी हाथ से कड़ाके नहीं निकालने, एक हाथ से वो कड़ाके निकालते रहे। अब वो साहब देखे ना कड़ाके निकालना शुरू हो गए। ये नुकसानदेह है वैसे? नहीं, इसी चीज पे तो उन्हें नोबेल प्राइज मिला। अच्छा। एक हाथ से वो कड़ाके निकालते रहे, दूसरे हाथ को उन्होंने ऐसे छोड़ दिया। 60 साल उन्होंने एक्सपेरिमेंट चलाया। बच्चे थे तब से एक्सपेरिमेंट शुरू किया, एक हाथ से कड़ाके निकालते रहे, दूसरे हाथ को छोड़ दिया। 60 साल के बाद उन्होंने ये कंक्लूड किया दोनों के एक्सरेज वगैरह करवा के कि दोनों जॉइंट्स की हेल्थ बिल्कुल ठीक थी। अच्छा, तो यानी कोई नुकसान नहीं है? नुकसान नहीं। तो ये होता वैसे क्यों? आवाज आती कहाँ से? ये देखिए आई है ना आवाज। ये जब भी हम जॉइंट को खास प्रेशर से पॉप करते हैं ना, दबाते हैं, ये अब आवाज और प्रेशर की वजह से वो गैस के बबल्स अंदर होते हैं, वो अच्छा। स्क्रीट होते हैं, वो निकलते हैं, तो वो बबल जब फटते हैं तो ये आवाज ये आती है। देखिए इसमें नहीं आई। लेकिन ये जिस तरह आप पॉप कर रही हैं इससे जॉइंट खराब होता है। अच्छा। अगर तो आप पॉप करना चाहते हैं ना तो जॉइंट के एंगल में ही रह के, यानी कि उंगलियों के वाले से पूछे तो ये पीछे खींचना, आगे खींचना, दबाना, टेढ़ा करना, ये उंगलियों को टेढ़ा करेगा। अगर आपने उंगलियों को निकालने तो इसे कोशिश करें पकड़ के खींचें, पकड़ के खींचें, वो ट्रैक्शन से निकलते हैं। ऐसे भी निकलते हैं। अच्छा, ऐसे भी निकलते हैं। अच्छा ऐसे नहीं, मुझे लगता है वो हड्डी ना बाहर आ जाए ज्यादा जोर से करे तो।